अच्छा जी, फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहुंच चुका हूं। इस टाइम रोतीगरी लेक पे हाइकिंग थी और तकरीबन हमारी आधे से पौने घंटे की हाइकिंग करते हुए हम यहाँ पहुँचे और एक खूबसूरत मंजर निज़ाम है कुदरत का, माशाल्लाह बहुत प्यारा व्यू है यहाँ का। थोड़ी मेहनत तो की है हमने हाइकिंग पे, लेकिन हिम्मत नहीं आ रही और हम फाइनली यहाँ पहुँच चुके हैं रोतीगरी लेक पे। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। आज तारीख है 6 सितंबर की 2023। माशाल्लाह